स्वागत है। और आज ये वीडियो हम लेकर आए हैं, काफी टाइम के बाद हम सद्गुरु जी की वीडियो देखने लगे हैं और सद्गुरु जी की वीडियो जब भी देखें बहुत अच्छी थी, बहुत यू नो आपको सुकून मिलता है, कुछ ना कुछ आपको नया सीखने को मिलता है। वेल आज जो वीडियो हम देखने जा रहे हैं उसका टाइटल है वन पावरफुल टिप फॉर यूथ फ्रॉम सद्गुरु जी। और आई थिंक ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक होगा क्योंकि आजकल की यूथ को तो वाकई में बहुत सारी टिप्स की जरूरत है, बिल्कुल बेशक नहीं। तो चलिए देख लेते हैं वीडियो, लेकिन उससे पहले इस वीडियो का चैनल का ओरिजिनल लिंक जो है आपको हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें इनके चैनल को। उसके अलावा आपको ब्लॉगिंग चैनल का लिंक और इंस्टाग्राम का लिंक भी हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, फॉलो करें। तो चलिए देख लेते हैं वीडियो। अपग्रेडेशन शुड हैपन टू अ पॉइंट व्हेयरएवर यू स्टैंड आउट। इवन इफ यू डाई यू मस्ट लिव, बट व्हेन यू आर लिविंग यू शुड नॉट बी डेड। मेनी सेजेस सेंट्स लाइक दिस हु लिव्ड सो इंटेंसली that after a few thousand years we still cannot forget them. This much must happen to you that your body, your mind, your emotion, your energies are not an impediment in your life. Say baat ho gayi. Just yesterday somebody was reminding me, even I didn't realize this. I had a hard schedule in United States and UK, I landed here, just one day in the ashram, then I went to Australia, endless schedule. One day I went down with some stupid fever and then I came back here, just one day, then I went to Nepal, I trekked in Kailash, Nepal trek, Kailash trek, I came back. Not even one day, half a day, then I was off to Kaveri calling, you know, I was on 5-day national tour where trying to get all this political stuff going for Kaveri calling. I came back and the same day I started for Kaveri calling. And I finished this, I came here just not even a day, 17th came, we came, 18th early morning, 9 o'clock I left again for meetings in Bangalore and it's been on. Only yesterday I came back. So they were saying, Sadhguru, you've not had a single break, day's break. Today is my break day. Whoa. Okay. What are you clapping? Since morning there have been piles of files and here you are, all of you. And now there are meetings and at 11 o'clock there is Kala Bhairava Karma tonight, Mahalaya Amavasya. This is a break day. I don't know you care, na? Yes, well. Okay. So, will the body complain sometimes? Of course it does. If the body is not complaining, that means you're not using it. Hello? It must complain, but you don't complain. This is all you have to learn. For this, you need devotion towards what you're doing. If you don't have devotion, before the body, mind will complain, emotion will complain, everything will complain. No. First, body should complain, that means you're stretched physically. Then mind can take a little judicious decision like me, you can take a break like me. That means only till 12 o'clock you're active in the night. Only till midnight, after that you're sleeping. Otherwise, it'll go on till 2 a.m. It's a break day. If your body is not feeling, life is tough. Body, not mind. If your body is not feeling, life is tough, that means you're not doing anything worthwhile. Your body should be constantly stretched. It must feel, it's tough. When you go to bed, you should not sleep, you must die. Yes. One pillow like this. Neend nahi aa raha hai. You lie down on the rock, you fall dead, just like that. That's how you should be by the end of the day, huh?
then next day morning it'll bounce back as if it's being born again. This way, no, you must feel it's tough on the system because this is the nature of this. The harder you stretch it, the stronger it becomes, the better it becomes, huh? Those who are trying to save it for another day, not using it, they will… Life cannot be preserved, this must be understood, huh? Dead things can be preserved. Life cannot be preserved, it can only be nourished and used. If you're trying to preserve and save yourself, not going to work. They were constantly bombarding me in… where was it, Bangalore or Delhi, somewhere, with too much activity, non-stop meeting. I said, I'm going on a vacation for 1 hour. When you're young, even that 1 hour vacation should not exist in your life. Yes, otherwise you will grow old too soon. Yes. Those who take too many vacations, they will grow old too soon. When you're young, not even 5 minutes vacation. This doesn't mean you're doing something, doing something, doing something. This means in one way or the other, you're constantly upgrading yourself, either with external work or internal work. But upgradation should happen to a point wherever you stand out. This is not in competition with anybody. But this life must get to its full scope, isn't it so? This is what every life is trying, this is not unique to us. A coconut tree is doing everything possible to become a good coconut tree, full-fledged. So is a bird, so is a grasshopper, so is a worm, so is an elephant, so is everything, isn't it so? Only human being is hesitating because they did not learn how to handle their own cerebral activity. Their own thought is just messing them up. Even a basic question, should I become a full-fledged life or not? Such a question has become a debate and people think it's intelligence. Hello? Whether you should become a full-fledged human being or not, is there a debate about it? Huh? There's no debate about it, that's a way of life. This has to become a full-fledged life. If this becomes a full-fledged life, what will it do? I don't care what it does. Whatever it does, it will do it very well. That's all that's important. Whatever it does, it will do it well. That's all that matters. It's not only one kind of activity is important in the world, every activity is important. If it is done well, it's fantastic, whatever it is. Somebody sweeps the floor, see they have done well, is it not wonderful? Is this a lesser job than something else? So, for this to look at everything the same way, to function at full speed all the time, you need devotion, you need the fire of devotion. Otherwise, why am I talking against Tyre? Tamil mein kuch bola inhone. Curd. Curd, okay. This could become discriminatory against the cows. Even if you die, you must live. But when you're living, you should not be dead, isn't it? Even if what? Those who really lived totally, even if they are dead long time ago, they still live, isn't it, in some way? Yes or no? Well, we still remember Adiyogi after thousands of years because he lived so intensely. Many sages, saints like this, who lived so intensely that after a few thousand years, we still cannot forget them. They still live in our minds and hearts. In a couple of days,
is Mahatma Gandhi's 150th birth anniversary. See, the man still lives simply because whatever he was doing, we can agree, disagree with him on many things. But whatever he was doing it absolutely without hesitation, isn't it? This much must happen to you, that your body, your mind, your emotion, your energies are not an impediment in your life. They are instruments of empowerment in your life. This much you must do. अगर बात करें आज की इस वीडियो की, तो जो सदगुरु जी ने कहा वो तो मैं ज़रूर से डिस्कशन करना चाहूँगा, लेकिन उससे पहले वहाँ के अगर मैं माहौल की बात करूँ ना, मुझे बहुत पीसफुल लगा, क्योंकि आपने पता नहीं नोट किया हो कि ना किया हो, जहाँ जहाँ सदगुरु जी जो है वो खामोश होते थे, वहाँ पर पीछे से चिड़ियों के चहचहाने की आवाज़ आती थी, तो वो आपके माइंड को कितना रिलैक्स करती होंगी। बिल्कुल, लेकिन मैं बोलूँगी ये सदगुरु जी की जब भी बातें सुनते हैं ना, आपको बहुत सुकून मिलता है, क्योंकि वो बहुत रियलिस्टिक बातें करते, बहुत पॉजिटिव एनर्जी मिलती है उनकी बातें जब भी आप सुनते हो, और वो हमेशा आपको ऐसा लेसन देते हैं जो आपके लिए फायदेमंद होता है, आपकी लाइफ के लिए अच्छा होता है। और अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो जिस तरह वो बोलते हैं ना, जितनी अच्छे तरीके से वो समझाते हैं, अगला बंदा बहुत ध्यान से उनकी बात सुनता है, जो इनकी हाँ दिल करते सुनते जाओ। एक वो कहते हैं ना प्रॉपर ध्यान लगाना, जैसे इनकी मैं अगर बात करूँ, जब मेडिटेशन करती हैं तो इनकी कोशिश होती है कि प्रॉपर एक ध्यान लगाएं, अगर इनके पास कुछ हो रहा है तो ये जो है उस चीज को इग्नोर कर दें। ठीक है, तो इसी तरह जो है जब सद्गुरु जी बोलते हैं, डिबेट करते हैं, इसी तरह दिल करता है। वेल, आज का जो टॉपिक था और जो यूथ के लिए उन्होंने टिप दी, मुझे वाकई में बहुत अच्छी लगी, और मुझे लगता है हम में से सबको ही इसकी जरूरत थी, और ये चीज समझने की जरूरत है कि वाकई में अगर हम लोग अपना ख्याल नहीं रखेंगे, अपनी बॉडी का ख्याल नहीं रखेंगे, तो मेरा ख्याल है कि वाकई में हम लोग इट्स लाइक वी आर डेड। और मुझे उनकी बात बड़ी खूबसूरत लगी कि हम लोग वाकई में जिंदगी को तो प्रिजर्व नहीं कर सकते, हम लाइफ को नहीं कर सकते प्रिजर्व, लेकिन किसको प्रिजर्व किया जाता है, मुर्दा जो लोग होते हैं उनको प्रिजर्व करके रख सकते हैं, जैसे कि हम देखते हैं कि बहुत सी डेड बॉडीज होती हैं उनको। तो ये कुछ ऐसी लाइन होती है ना जो आपको वाकई में बहुत ज्यादा ना आपको आप कहेंगे हिट कर जाती हैं आपको, कि वाकई में लाइफ की क्या हकीकत है। और मैं हमेशा ये बात बोलती हूँ, चाहे मैं खुद बहुत कम उसे इम्प्लीमेंट करती हूँ, विच इज वेरी रॉन्ग, बट मुझे भी करना चाहिए कि हम लोगों को अपनी बॉडी को ना थोड़ा कष्ट में डालना चाहिए। वैसे हम वाकई में एग्री करता हूँ इनसे, ये तो फिर भी अपने जिस्म को जो है थोड़ा कष्ट देती है, लेकिन मैं अगर बात करूँ तो मैं बिल्कुल भी दिक्कत जो है अपने जिस्म को नहीं देता, मैं इसको बहुत ये मुझे बहुत ज्यादा इस चीज पर करती हैं। नो डाउट, जिस दिन मैं एक्सरसाइज करता हूँ उस दिन मैं फ्रेश भी रहता हूँ, मैं एक्टिव भी रहता हूँ, मेरे काम भी ज्यादा होते हैं, फिर उसके बाद उस दिन मैं लाइट फील करता हूँ। मैं अक्सर जब एक्सरसाइज करता हूँ मैं इन्हें कहता हूँ ईमानदी मैं आज बहुत लाइट फील कर रहा हूँ। बिल्कुल, और एक और चीज मुझे बड़ी अच्छी लगी जो कि हम सब पर ही अप्लाई होती है, अगेन स्पेशली मेरे में तो बहुत होती है, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि सबसे पहले अपने आप को ठीक करना चाहिए। बिल्कुल, और वो ये कि हम जो भी काम करें वाकई में वो हम लोग पूरी नीयत के साथ और उसको अच्छे तरीके से करें प्रॉपर, क्योंकि जब हम लोग थोड़ा सा कहते हैं ना दो कश्तियों में सवार हो जाते हैं ना, इधर भी टांग फंसा दी उधर भी टांग फंसा दी, उससे क्या होता है कि कोई भी काम ठीक नहीं होते। और हमारी अगर हमारी जो मतलब हम सोच कहेंगे अगर वो डाइवर्ट हो जाती है कभी एक मामले में कभी दूसरे मामले में, और अक्सर लोगों को आज के टाइम में मैंने देखा है कि उनको थोड़ा सा एब्सेंस ऑफ माइंड हम कह सकते हैं उनका काफी ज्यादा मुझे देखने में मिलता है। इवन समटाइम्स मेरे साथ भी ये चीज होती है कि जब मतलब मेरे से कोई बात कर रहा है तो मुझे समझ नहीं आ रही होती कि ये बात मेरे से क्या कर रहा है, और मेरे साथ तो अक्सरों का यही होता रहता है, और ये मुझे कहती है होश में रह कर, तो ये पता होना चाहिए अगला बंदा तेरे से क्या बात कर रहा है। नहीं वो तो मैं समटाइम्स बात कर रही, ऐसा मोस्टली नहीं होता मेरे साथ, बट ये कि मेडिटेट जब करते हैं ना, मेडिटेशन से वाकई में बहुत सारी चीजें ठीक होती हैं। मुझे ऐसा लगता है कि मैं काफी ज्यादा खुश रहना शुरू हो गई हूँ जब से मैंने मेडिटेट करना शुरू किया था, बट बीच में फिर छोड़ दिया, यही प्रॉब्लम है कंसिस्टेंट, लेकिन खुश है बेबी है ये। हाँ अल्लाह का शुक्र है। वैसे मौजा ने मुझे काफी दिन पहले ये बात बोली थी कि अब काफी लंबा टाइम गुजर गया, आपका मूड नहीं खराब, और शुक्र है ऊपर वाले का इनका मूड नहीं खराब होता, क्योंकि इनका मूड खराब होता है ना तो एक वो संतुलन जो होता है ना वो खराब रहता है किसका घर का बड़ा मतलब ये मेरे में
सारा डाला नहीं, वो उसकी रीजन ये कि हाँ मैं यहाँ पर बोलूंगी मैं गलत हूँ, लेकिन उसकी रीजन ये कि सब लोग मेरे से इतना ज्यादा मेरे घर वाले प्यार करते हैं ना कि डरते हैं। मौजम गलत बात कर रहे हो, नहीं डरते नहीं, वो मुझसे प्यार करते हैं कि वाकई में मेरा मूड खराब हो तो उनको फिक्र होती है। तो इस लिहाज से आई एम वेरी हैप्पी एंड ब्लेस्ड। आई फील मुझे आज की बहुत खूबसूरत बातें लगी, और बाकी में हमें अपने आप को इस तरह का बनाना चाहिए कि आने वाले टाइम में लोग हमें किसी ना किसी तरीके से तो याद रखें। बिल्कुल, और यहाँ पे मैं बात करना चाहूंगा, जैसे सद्गुरु जी ने जो है बात की कि जो ऐसे लोग हैं जिनका तारीख में नाम है, इतिहास में उनका नाम है, अभी तक हम उनके नाम को लेकर चल रहे हैं, उनकी जो एजुकेशन है उसे प्रमोट कर रहे हैं, उस पे खुद भी पढ़ते हैं। रीजन क्या है? उनकी सिंपल लाइफ, जितने अच्छे तरीके से उन्होंने वो गुजारी हैं। मैं कहूंगी मौजूद शायद रीजन ये है कि उन्होंने जो काम किया बहुत मेहनत से किया, और उन्होंने इंसानियत के लिए किया, बहुत नियत से किया, और आज तक देखो उनके जो काम वो आगे तक चल रहे हैं, लोग उनको याद कर रहे हैं, और फिर उसके अलावा रिसर्च होती है उन पर। तो ये ऐसे नहीं हो रहती, किसी इंसान ने बहुत सारा कॉन्ट्रीब्यूट किया होता है और अपने आप को दिक्कत में रख कर किसी के लिए काम किया होता है। असल में जो है ना, इतिहास वही लोग बनाते हैं जो हमेशा दूसरों का यानी कि इंसानों का सोचते हैं, जो अपने बारे में सिर्फ सोचता रहे ना वो इतिहास उस तरह नहीं बना सकता। तो मतलब इतनी आहिस्ता से क्यों बोल रहा है, तो डर के बोल रहा है, इतिहास उस तरह से नहीं बना सकता, क्या हो गया बेटा? वेल ओवरऑल बहुत अच्छी वीडियो थी, एंड आई होप आप लोगों को भी अच्छी लगी होगी। आप क्या सोचते हैं इसके बारे में जरूर बताइएगा, और आप अपने कामों को लेकर या अपने प्रोफेशन को लेकर किसी भी चीज को लेकर कितना लॉयल्टी के साथ, कितने सिंसियर होकर, कितनी कंसिस्टेंट होकर काम करते हैं, ये भी जरूर बताइएगा। क्योंकि एक चीज बड़ी कॉमन हम सब में, हम लोग कहते हैं हम बहुत लॉयल हैं, हम बहुत सिंसियर हैं। मुझे लगता है सबसे पहले हम लॉयल अपने साथ ही नहीं होते, सही बात, क्योंकि है। हम अपने लिए ही कुछ नहीं कर पाते। वेल, ये हमारी सोच है, और अगेन हमारी सोच की बातें तो बहुत लंबी चलती जाएंगी, लेकिन अभी हमें जाना है। इसी के साथ देव हमें चार हमारे लाइक और चैनल सब्सक्राइब एंड कीप अस इन योर प्रेयर्स। गुड बाय।